स्टडी विद प्रभात पे आपका स्वागत है। जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यूपी पेट जो आपका एग्ज़ाम है, अभी कल एक कैलेंडर जारी हुआ है ऑफिशियल साइट से आयोग के द्वारा। तो इसमें पेट का जो एग्ज़ाम है प्रस्तावित है अक्टूबर में। तो उम्मीद यह है कि 10-11 तारीख को आपका ये पेट होने वाला है। जो प्रारंभिक आहारता परीक्षा पेट होता है 2026, इसके थ्रू कई वैकेंसी आने वाली हैं। कुछ स्पेशल वैकेंसी भी आएंगी, जैसे मुख्य सेविका हुआ, और कुछ अदर वैकेंसी लोअर की भी आने वाली है, लेखपाल की भी आने वाली है। तो जो लोग भी हैं पेट का फॉर्म भर दीजिए। पेट का अप्लाई स्टार्ट हो चुका है और फॉर्म भर दीजिए और तैयारी करते रहिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।